सो वीकेंड टाइम इज़ क्वाइट हाई और बहुत सारी एक्टिविटीज़ हुई जी इस वीकेंड पे. सो हियर इज़ माय डॉटर मेकिंग हर पेंटिंग और द डे इज़ आउट विद द किड्स एंड लॉट्स ऑफ हैपनिंग ओवर देयर. सो रहें मेरे साथ और देखें कि क्या क्या किया है मैंने इस वीकेंड पे एंड हाउ आई एंजॉय माय वीकेंड और क्या बनाया मैंने ऑफ कोर्स और कैसे किया मैंने इंजॉय. सो स्टे ट्यून फॉर द कंप्लीट वीडियो ऑफ द वीकेंड. Assalamualaikum to my YouTube family. Welcome to GS Lifestyle. I hope you are doing all great today. First I paint my sheet, then I take different paints, then I apply all the paint on the chain. It's a very interesting project of pulling force. It's almost done. Now I place the chain on my sheet. After this I use pull force and the beautiful art design is ready. I need paint, then I need this brush, then I need these chains, and it come like this. I use pull force to make this. सो जी यहाँ बन रही थी दाल. सो मैंने ली है मूंग मसूर की दाल जिसको मैंने ऑलमोस्ट लिया है गिला. तो ये काम आप कर सकते हैं ऑफ कोर्स प्रेशर कुकर में भी, बट मैंने इसको यही प्रेफर किया कि मैं बनाऊँ इसको कढ़ाई में. सो मुझे पसंद है अच्छी तरह से जो मैश हुई हुई दाल जो कि बॉइल्ड राइस के साथ लगती है, बहुत मज़े की. सो ये हो गई थी ऑलमोस्ट कंप्लीट और अब कर रही हूँ जी मैं इसको सर्व. सो सारे काम ऑफ कोर्स साथ साथ हो रहे थे, वीकेंड था और एक्टिविटीज़ होती हैं ज़्यादा. सो देयर इज़ ऑल डन फॉर द डे. और ये जी अब जा रहा है तड़का बिकॉज़ दाल की लुक निकलती ही तड़के के साथ है और बनी थी बहुत ही मज़े की एंड वेरी इंस्टेंट एंड सिंपल दाल जो ऑलमोस्ट हर घर में बन रही होती है. और द बेस्ट कॉम्बो इसका होता है जी बॉयल राइस और अचार. सो गर्मियों में जो है ऑफ कोर्स ऐसी चीज़ें लग रही होती हैं ज़्यादा अच्छी. सो ये हो गई थी जी हमारी रेडी. सो नाउ वी आर गोइंग आउट विद किड्स और किड्स कर रहे हैं बहुत इन्जॉय. ऑफ कोर्स वीकेंड होता है बच्चों का एंड वैसे भी हैं वेकेशंस एंड किड्स आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू हैव सम टाइम फॉर देयर सेल्फ. तो हम कर रहे थे जी किड्स के साथ इंजॉय. सो हेयर इज़ अ न्यू एडिशन ऑफ सम स्विंग्स ओवर देयर. और ऑफ कोर्स किड्स जो हैं वो न्यू थिंग्स पे ज़्यादा होते हैं हैप्पी. सो दे आर एंजॉइंग द क्लाइंबिंग ऑन इट और ऑफ कोर्स दे आर वेरी हेल्दी एक्टिविटीज़ फॉर किड्स एज वेल. तो जी अब हम आ गए हैं अपना कुछ पेट पूजा की तरफ. सो हेयर आई डिसाइड टू कन्फिगर कि क्या करूं ऑर्डर. सो आई एम क्वाइट कंफ्यूज्ड बिकॉज कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें. देन किड्स आर हैविंग द बर्गर्स एंड सैंडविचेस ओवर देयर और सब ये कर रहे थे एंजॉय. बट आई ऑर्डर माई स्टेक और उसमें था थोड़ा सा टाइम. तो आई एम ऑन वेटिंग और कर रही हूँ जी मैं उतनी देर फ्राइज़ को इंजॉय. सो समटाइम्स जो है वो बच्चों को देख के फीलिंग्स ये आ रही होती हैं कि यू आर अगेन बी अ किड बिकॉज़ ऑफ कोर्स सारे जब कह रहे होते थे कि बच्चों के साथ बच्चा बनना पड़ता है. तो ये फीलिंग आपको जो है ऑन द स्पॉट ही आप कर रहे होते हो रियलाइज़ बिकॉज़ आप अपनी वो मेमोरीज़ सारी कर रहे होते हैं रिकॉल व्हेन यू आर विद योर किड्स और आप कर रहे होते हैं बच्चों के साथ बच्चों की तरह एंजॉय. सो आपको लग रहा होता है बहुत स्पेशल. सो हियर इज़ माय मैक्सिकन स्टेक ओवर देयर फाइनली इज़ हियर और विदाउट टी माय मील इज़ ऑलवेज इनकम्प्लीट. सो मैनी ऑफ़ यू रिलेट विद मी बिकॉज़ ऑफ कोर्स विदाउट टी हम पाकिस्तानियों की जो है वो कोई भी
दावत कोई भी मील होता है इनकम्प्लीट। सो फाइनली द एंड वेल्स विद द टी। और जी कर रही हूँ मैं इसको एंजॉय एंड नाउ वी आर अबाउट टू हेड आउट। और अब हम जा रहे हैं जी घर की तरफ। और ऐसे गुजरा है हमारा वीकेंड एंड वी गॉट द लॉट ऑफ मेमोरीज ओवर देयर। और किया बहुत ज़्यादा बच्चों ने इंजॉय, बट ऑफ कोर्स दे आर ऑल्सो सो टायर्ड बिकॉज अभी भी है स्टिल बहुत गर्मी। एंड द कैर ओवर देयर किड्स आर रियली इंजॉय हर बिकॉज वो कर रही थी फॉलो और बच्चे कर रहे थे उसके साथ बहुत ज़्यादा प्ले। सो लगा है आपको कैसा, दीजिएगा मुझे कमेंट बॉक्स में, रखिएगा दुआओं में याद मुझे। If you like my idea, subscribe my channel, give me a thumbs up and don't forget to ring the bell icon.